गाइस, आज हम बिल्ड करने वाले 40K का पीसी और इस पीसी के अंदर हम यूज करेंगे इंटेल का प्रोसेसर, इंटेल का i5-10400F प्रोसेसर हम यूज करेंगे। इसके अंदर आपको डिस्प्ले के लिए एक ग्राफिक कार्ड की जरूरत भी पड़ेगी और इस बिल्ड के अंदर जो हम पार्ट यूज कर रहे हैं वो मैंने लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप जाके वहां से बाय कर सकते हैं। और अगर आप वहां से बाय करेंगे तो मेरे चैनल की थोड़ी सी हेल्प हो जाएगी, जिससे मैं अपने आप को थोड़ा सा बेस्ट कर पाऊंगा। और क्या कहते हैं, अगर आपको भी पीसी या फिर लैपटॉप रिलेटेड वीडियो देखना अच्छा लगता है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ ही साथ बेल आइकन भी ऑन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को बिना किसी देरी के। तो लेट्स बिगिन द इंट्रो। हम जो 40K के पीसी के बिल्ड के अंदर जो हम कंपोनेंट्स यूज कर रहे हैं उसके अंदर जो हम सबसे पहले लेते हैं अच्छा सा प्रोसेसर। हमने इसके अंदर आपको बता दिया कि हम कौन सा प्रोसेसर ले रहे हैं। इसके अंदर हम इंटेल का i5-10400F प्रोसेसर ले रहे हैं और जिसका जो कोर है वो है 6 कोर और इसका जो थ्रेड है वो है 12 थ्रेड और इसकी जो बेस फ्रीक्वेंसी है वो है 2.90 गीगाहर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी और जिसकी मैक्स टर्बो फ्रीक्वेंसी है वो है 4.30 गीगाहर्ट्ज की इसकी मैक्स बूस्ट फ्रीक्वेंसी है। अब बात कर लेते हैं इसके कैच मेमोरी की और इसके अंदर जो हमें कैच मेमोरी देखने को मिलती है वो है 12 MB और इसके अंदर हमें 40 नैनोमीटर का ये जो प्रोसेसर है ये है हमारा इंटेल का। पता है कि ये थोड़ा कम थोड़ा ज़्यादा प्रोसेसर नैनोमीटर है, पर लेकिन ये आपको अच्छा सा काम निकाल के दे देगा। और इसकी जो TDP की बात करें तो ये 65 वोट का है और ये एक लॉक्ड प्रोसेसर है। गाइस, बस इसके अंदर दो ही चीज़ डिसअपॉइंटेड की है कि ये एक लॉक्ड प्रोसेसर है और दूसरी ये 40 नैनोमीटर पे बेस है। अगर इंटेल थोड़ा सा और वर्क करे तो इसको भी आने वाले प्रोसेसर को भी बीस्ट बना सकता है, वैसे भी बना रहा है। अब बात कर लेते हैं अपने नेक्स्ट चीज की। हम इसके अंदर यूज कर रहे हैं यूज करेंगे एक मदरबोर्ड की। अब इसके अंदर जो मदरबोर्ड यूज कर रहे हैं वो है हमारा आसूस का प्राइम H410E मदरबोर्ड, जो काफी ज्यादा अच्छा मदरबोर्ड है। ये इंटेल के 10th जनरेशन को सपोर्ट करता है और क्या कहते हैं इसके अंदर आप DDR4 की 2 रैम लगा सकते हैं, 2 रैम का स्लॉट इसके अंदर हमें दिया गया है और इसका जो प्राइसिंग है वो हमें 5000 या 6000 के अराउंड मिलती है। अब बात कर लेते हैं अपने नेक्स्ट कंपोनेंट की, वो है हमारा रैम। और इसके अंदर हम जो रैम यूज कर रहे हैं वो है हमारी एडाटा की तरफ से आने वाली रैम और इसके अंदर हम 2 स्टिक यूज कर रहे हैं। ये एक क्या कहते हैं 8 GB की 2 स्टिक नहीं कर रहे हैं, हम इसके अंदर 4 GB की 2 स्टिक यूज कर रहे हैं, जिससे हमारा जो प्रोसेसर है थोड़ा अच्छा वर्क कर पाए, थोड़ा नहीं बहुत अच्छा वर्क कर पाए। और इसके अंदर का अगर मैं बताऊँ ये कितने मेगाहर्ट्ज के है तो ये 2666 मेगाहर्ट्ज की रैम है। तो अब बात कर लेते हैं अपने नेक्स्ट कंपोनेंट की। ये है हमारा एडाटा की तरफ से आने वाला क्या कहते हैं SSD और इसके अंदर हम जो SSD यूज कर रहे हैं वो है M.2। आप चाहे तो SATA SSD भी यूज कर सकते हैं, पर लेकिन मैं अपने इस पीसी के अंदर M.2 यूज कर रहा हूँ, जिसका जो स्टोरेज है वो है 24 GB। बात कर लेते हैं अपने नेक्स्ट कंपोनेंट की। अब जो इसके अंदर हम हार्ड डिस्क यूज कर रहे हैं वो है हमारी सीडेटा की बैराकूडा हार्ड डिस्क है। वो जो इसका स्टोरेज है वो है 1 TB और इसका जो RPM है वो हमारा 7200, जो काफी ज्यादा अच्छा है। और ये एक SATA HHD है, जो काफी ज्यादा सही बात है। अब बात कर लेते हैं अपने नेक्स्ट कंपोनेंट की, यानी PSU की, यानी पावर सप्लाई यूनिट की। इसके अंदर हम जो पावर सप्लाई यूनिट यूज कर रहे हैं वो हमारी आएगी एनटेक की VP450P पावर सप्लाई है, क्योंकि ये काफी ज्यादा जानी मानी पावर सप्लाई है और 450 इस बिल्ड के लिए इनफ होने वाली है, क्योंकि ये एक ब्लॉक प्रोसेसर है तो इसे आप ओवरक्लॉक तो करेंगे ही नहीं। और अब इसकी प्राइसिंग की बात करें तो ये 2400 के समथिंग आपको मिल जाएगी। और अगर आपको इन सभी पार्ट को बाय करना है तो मैं वापस बता दें तो नीचे जाके बाय कर लेना, हमारी थोड़ी सी मदद हो जाएगी। अब बात करते हैं अपने कैबिनेट की। इसके अंदर हम जो कैबिनेट यूज करें वो है हमारी एंट स्पोर्ट की तरफ से आने वाली ICE 200TG कैबिनेट। इसके अंदर आपको RGB लाइन देखने को मिलेगी आगे और एक आपको क्या कहते हैं रैम्बो
फैन भी देखने को मिलेगा और इसके अंदर आपको एक ट्रांसपेरेंट ग्लास देखने को मिलेगा जो एक हर गेमर का सपना होता है। अब बात कर लेते हैं अपने मेन चीज की जिससे हम इस पूरे पीसी को डिस्प्ले देंगे, तो वो हमारा ग्राफिक कार्ड। इसके अंदर मैं अभी यूज कर रहा हूँ आसूस का G4 GT 710 और ये हमको 3300 के समथिंग मिल जाएगा। आप चाहे तो इसकी जगह RX 570, RX 650 और RX 650 Ti या RX 660 जैसे अच्छे ग्राफिक कार्ड भी यूज कर सकते हैं, जिससे आपका जो पीसी है वो और भी ज़्यादा बीस्ट हो जाएगा। इसके अंदर आप और भी अच्छे काम कर पाएंगे। और गाइस, अगर आपको ये सारे पीसी के पार्ट चाहिए तो प्लीज़ नीचे हमने दे रखे, आप वहाँ से जाके बाय कर लीजिएगा। और अगर आपको हमारी मदद करनी है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ ही साथ बेल आइकन भी ऑन कर सकते हैं। और क्या कहते हैं, अगर आपको किसी और चीज़ पे वीडियो चाहिए तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझे बता देना, मैं उसके ऊपर अगली वीडियो बना दूंगा। अब मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और नए टॉपिक के साथ। जब तक के लिए गुड बाय एंड टाटा।